Hello, my dear students. Myself, Mr. Hemant Singh here. I am representing some of the few experiments related to class 12. During this lockdown, many of the students are facing to practice the practical Indian maths because of the closing of the schools. Now, with this video, I hope you will help many of the students to find the difficulties that will be easy with the help of this. Experiments. Also, you will enjoy. Here, experiment number 2. M. To find the resistance of a given wire or standard resistor using a meter base. Apparatus required. First, what is meter base? Battery, plug key, unknown resistance, resistance box, connecting wires. Galvanometer, sandpaper, etc. So these are the requirements: meter base, battery, plug key, anode resistance, resistance box, connecting wires, sandpapers, granite, jockey strap. About the meter base in detail. What is a meter base? A meter base is the simplest practical application of Wheatstone bridge, which is used to determine an unknown distance of a wire. The meter base kya cheez hai? Ek simplest application hai Wheatstone bridge ka. Kiske liye use kiya? Ek unknown resistance ko nikalne ke liye. So now let's see how it works. According to Wheatstone bridge, P upon Q equal to R upon S. Here P by Q equal to R upon S. It is the balance condition of the Wheatstone bridge. You have already proved in the previous topic. P, Q and RS, these are the four resistance of the Wheatstone bridge. You can see here P, Q, R and S. So what is S? S is the unknown resistance. We can find out the unknown resistance with the help of this formula. Let's come here again. Let sigma be the resistance. Per unit length of the wire. Then sigma into L upon sigma into 100 minus L is equal to R upon X. You can see, you can apply all this Wheatstone bridge here in this meter base. First, these are the copper strips. These are copper strips. This is the left gap and this is the right gap. This left gap is connected to the resin box and right gap is connected to the unknown resistance. This is the, here is the battery and this is a plug key, galvanometer and jockey. I will show along with the apparatus also again. First, let us define how this applications of this one this is applied in this meter base. From this battery plus point, now it is connected to A point. Plus say अभी कहाँ पे connection किया A point में. फिर minus से कहाँ पे connection किया C point में.
ए से लेकर बी तक, ए से लेकर बी तक कौन सा रेजिस्टेंस है, पी, देन ए से लेकर बी तक, तो नाउ इट इज फाइन, इट इज द बी, ए से लेकर बी तक है पी, बी से लेकर सी तक, बी से सी, बी से सी रेजिस्टेंस क्यू, देन ए से लेकर डी, ए से लेकर डी दिस इज द आर, फिर डी से लेकर सी, डी से लेकर सी क्या है, दिस इज द एस। सो ऑल दिस फोर रेजिस्टेंस आर इंप्लीमेंटेड हियर इन दिस बूस्टर ब्रिज। दोबारा एक बार बता रहा हूं, पी कहां पर है, ए से लेकर बी तक, ए से लेकर बी तक पी, और बी से लेकर सी तक क्या है क्यू, ए से लेकर डी तक क्या है रेजिस्टेंस बॉक्स तो रेजिस्टेंस निकालेगा वो आर है, फिर डी से लेकर सी तक क्या है दैट इज द अननोन रेजिस्टेंस हियर। तो पी से ए से लेकर जो बी तक है ये क्या चीज है, जो बैलेंसिंग पॉइंट जो आपको मिल रहा है नल पॉइंट वो इसके पोजीशन है एन, जो बाकी बचेगा वो क्या है 100 माइनस है, क्यों, बिकॉज ये वायर 100 क्या होगा सेंटीमीटर के, दैट इज 1 मीटर के, 100 माइनस है क्या है। उसके बाद सिग्मा एस कैंसिल, देन एल अपॉन 100 माइनस एम इज इक्वल टू आर अपॉन एक्स, देन यू कैन फाइंड एक्स find out the value of unknown resistance with the help of this formula 100 minus L upon L into R. Here, let me discuss few points, how this null point is obtained, how the documented null point is obtained here. You can see V, D, VA minus VD is equal to VA minus A से लेकर B का पोटेंशियल डिफरेंस, A से लेकर B तक का पोटेंशियल डिफरेंस बराबर है, इसकी वजह से ये गैल्वेनोमीटर के अंदर में कोई भी करंट नहीं जाए, नो डिफ्लेक्शन आ रहा है। इसका मतलब क्या है, A कैंसिल हो गई, BD इक्वल टू BB। इसका मतलब क्या है, एट नल पॉइंट द पोटेंशियल ड्रॉप एट D पॉइंट इज इक्वल टू द पोटेंशियल ड्रॉप एट B पॉइंट। ये कंडीशन को हमने प्रैक्टिकल में ये नल पॉइंट निकाला, बाकी तो मैं नेक्स्ट में बता देगा। नाउ लेट मी शो यू हाउ टू कनेक्ट द एक्सपेरिमेंट हियर वन बाय वन। ओके, सो फर्स्ट लेट अस डिस्कस अबाउट द मीटर ब्रिज। हियर दिस इज द डिवाइस ऑफ द मीटर ब्रिज। तो मीटर ब्रिज क्यों कहा, यहाँ पे एक वायर यूज किया, एक वायर है ये कॉन्स्टेंटन वायर का है, ये कितना का है 1 मीटर का, तो इसकी वजह से नाम रखा ये है मीटर ब्रिज। तो ये दिस आर द स्क्रूज, ये पॉइंट्स है, स्क्रूज है, कनेक्टिंग पॉइंट्स यहाँ पे जो दिखाई दिया, ये सब स्ट्रिप्स क्या है, कॉपर स्ट्रिप्स, कॉपर स्ट्रिप्स, ये लेफ्ट गैप और ये राइट गैप। नेक्स्ट ये क्या चीज है, रेजिस्टेंस बॉक्स। तो रेजिस्टेंस बॉक्स में दिस आर द नॉन वैल्यूज, आप यहाँ से आप चेक कर सकते हैं 1 ohm, 2 ohms, इसी तरह से 5000 ohms से जो भी आप चाहिए आप निकाल सकते हैं, दिस इज द रेजिस्टेंस बॉक्स। नेक्स्ट इज गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर यहाँ पे देखो, इसका भी सुई क्या हुआ, हमेशा सेंटर पॉइंट में रहेगा गैल्वेनोमीटर। तो व्हाट इज अ गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर एक डिवाइस है, कौन सा डिवाइस है, व्हिच इज यूज्ड टू डिटेक्ट द करंट, सर्किट के अंदर में करंट है नहीं है और करंट का डायरेक्शन को पता करने के लिए यूज किया गैल्वेनोमीटर। तो इसका भी 2 टर्मिनल्स है, प्लस रेड वन एंड नेगेटिव ब्लैक वन। यहाँ पे क्या हुआ, राइट गैप में हम अननोन रेजिस्टेंस यहाँ से 30 सेंटीमीटर का हम इसको कटर से हम कट करेगा। ये क्या चीज है, दिस इज द प्लग की एंड दिस इज द बैटरी। तो हमने क्या किया, हमने एक सेल को, ये ड्राई सेल है, एक सेल है 1.5 वोल्ट का, हम इसको 3 में सीरीज में जोड़ के हमने क्या बनाया, बैटरी। तो ये भी क्या चीज है, वो होममेड है, तो आप लोग भी घर में भी आराम से बना सकते हैं ये बैटरी। तो नाउ लेट्स कट द वायर ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड वायर ऑफ 30 सेंटीमीटर। हम इसको वायर को हम 30 सेंटीमीटर का कटर के थ्रू से कट लेते हैं।
a wire 30 cm apart. These are the connecting wires. So with the help of these connecting wires, we'll start connecting. हम इस वायर से हम कनेक्शन शुरू करेंगे. First, कोई भी वायर से आप ये ले लो और उसके बाद आप इसको ट्विस्ट करो. With the help of sandpaper, आप उसको सफाई भी करना पड़ता है. Just turn, just like question mark. आप उसको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल इस तरफ है. आप इधर से कनेक्शन बहुत इजीली कर सकते हैं. आप एक बार ओनली वन टर्न टाइट, फिर इसके कहां पे चल जाएगा, ये ए पॉइंट में, मीटर ब्रिज की ए पॉइंट. फिर दो वायर्स उठाओ, जस्ट टेक टू वायर्स. दो वायर्स तो एक इसी डिस्टेंस बॉक्स के किसी भी टर्मिनल में कनेक्शन करो और उसके बाद आप लैब के में कनेक्शन किया. एंड कनेक्शन शुड बी वेरी टाइट. इसको कनेक्शन को लूज नहीं होना चाहिए. लूज होगा तो कनेक्शन करने में दिक्कत आ जाएगा. नाउ लैब गेम में दोनों वायर कनेक्शन हो चुके हैं विद द हेल्प ऑफ दिस कनेक्टिंग वायर्स. नाउ वी कनेक्टेड टू द रेस्ट बॉक्स. तो उसके बाद नेक्स्ट एक छोटा सा वायर ले लो. हम जब बैलमीटर की पॉजिटिव टर्मिनल में जोड़ोगे, क्यों, ये बैटरी की पॉजिटिव टर्मिनल से होके आ रहे हैं, बैटरी की पॉजिटिव टर्मिनल है. तो उसके बाद इस पॉइंट से जोड़ोगे मिडल पॉइंट. देन सबसे एक लंबे वायर आपको पहले से चूज करके रखना उसे जोकी के लिए, बिकॉज उसका मूवमेंट लेफ्ट से लेकर राइट तक जाने के लिए. तो ये आपने जोकी लिया, जोकी के ये पॉइंट्स को जैसे टाइट करके करेक्शन कर. और हमने अभी वायर जो कटिंग किया 30 सेंटीमीटर का, आप उसको राइट गेयर में जोड़ें. इसको भी जस्ट टर्न राइट गेयर में. राइट गेयर में हमने क्या कनेक्शन किया, अनोल्ड डिस्टेंस. फिर लैब गैप से एक वायर लिया, तो यहां से हम कनेक्शन करते करते आ रहे हैं. फिर उसके बाद नेक्स्ट कहां जाएगा, अभी प्लग की. प्लग की का कोई टर्मिनल्स नहीं होते, किसी भी पॉइंट में आप जोड़ सकते हैं. कनेक्शन शुड बी वेरी टाइट. नाउ एक और वायर लिया, हमने उसको लक्की के दूसरे पॉइंट से कनेक्शन किया. कनेक्शन करने के बाद हमने उसको बैटरी की नेगेटिव में. नाउ लेट्स सी, जो बोर्ड में भी अभी मैंने बताया था, यहाँ पे भी एक बार देखो ध्यान से, बैटरी का पॉजिटिव ये और बैटरी का पॉजिटिव से ए पॉइंट से फिर कहाँ पे गया, रेसिस्टेंस बॉक्स. ये पॉइंट कहाँ पे चले गए, रेसिस्टेंस बॉक्स का दूसरा पॉइंट. फिर नेक्स्ट पॉइंट स्क्रू कहाँ पे गया, रेसिस्टेंस बॉक्स की दूसरा पॉइंट. ये वाला जो सेंटर पॉइंट है कहाँ पे चले गए, गैल्वेनोमीटर में गया.
गैल्वेनोमीटर का दूसरा पॉइंट कहां पे? जॉकी। तो गैल्वेनोमीटर का दूसरे पॉइंट जॉकी में गया। फिर राइट गेयर में क्या यूज किया हमने? अनोरेसन क्या जो रखा एक्स, दिस द अनोरेसन। फिर सी पॉइंट से हमने कहां पे कनेक्शन किया? प्लग की। और प्लग की से फिर कहां पे कनेक्शन किया? बैटरी की नेगेटिव। दैट मींस योर कनेक्शन इज कंप्लीटेड। फर्स्ट लेट्स सी हाउ इट वर्क्स और नॉट। अब वायर को ठीक से होल्ड करोगे, लेफ्ट हैंड से ऐसे होल्ड करो और उसको एक बार सी पॉइंट में टच करके देखो। कन्वर्टर का सी लेफ्ट में देखो, राइट की तरफ डिफ्लेक्शन हुआ, यस। फिर नेक्स्ट इधर देखो, लेफ्ट में टच किया, लेफ्ट में टच करने से लेफ्ट की तरफ। दैट मीन्स योर कनेक्शन इज कंप्लीटली करेक्ट। So now let's start taking the reading. How to take the readings? First, you take 2 ohms from the resistance box. Resistance box से हमने क्या ohms निकाला? 2 ohms. All connections should be tight. ये connection tight होना बहुत जरूरी है। अभी आपको check करने connection बिल्कुल सही है गलत है। तो now आपने A point में touch किया, galvanometer का swing कहाँ पे आ गई? लेफ्ट साइड की तरफ आगे, बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन हो चाहिए। नाउ यू टच द जॉकी एट द सी पॉइंट। सी पॉइंट में टच किया, फिर गैल्वेनोमीटर की सुई राइट साइड में आ गई। तो इसका मतलब आपका कनेक्शन बिल्कुल 100% सही है। सो नाउ लेट्स स्टार्ट टेकिंग द रीडिंग। तो रीडिंग से हमने रेसेंट बॉक्स से हमने कितना ओम्स निकाला? 2 ohms. तो 2 ohms के लिए हमने यहां से आपको वायर ऐसे होल्ड करोगे लेफ्ट हैंड से, टेक इट इजी, बहुत इजी से आप इसके ऊपर होल्ड करो और उसके ऊपर स्लाइड करके आना, स्लाइड करते करते। अभी भी गैल्वेनोमीटर का सुई अभी लेफ्ट की तरफ है, तो धीरे धीरे ऊपर आने से होगी। तो इसका मतलब हमने अभी नल पॉइंट आने से होगी। तो नल पॉइंट में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन है, ओके यहाँ पे। इसका मतलब नल पॉइंट कहाँ पे मिला? 50 पे, 50 पॉइंट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? अभी हमने रीडिंग से नोट किया, रेसन बॉक्स से हमने क्या रेसन निकाला? 2 ohms, लैंड 50, 100 माइनस है 50। देन बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला कैलकुलेट, देन इट कम्स टू बी 2.00 ohms. इसी तरह से हम एक एक रीडिंग लेके चेक करते हैं। नेक्स्ट इज 4 ohms. अभी हमने 4 ohms को निकाला, 4 ohms देखो, 2 plus 2, 4 ohms. अगेन स्लाइड करो इधर से, स्लाइड। अभी हमने वायर को स्लाइड किया, वायर के ऊपर चौकी को स्लाइड करने से अभी धीरे धीरे उठ के डिफ्लेक्शन इस तरफ आ गया। हियर योर नल पॉइंट, तो नल पॉइंट इज कम टू बी एट 64 पॉइंट पे। तो नल पॉइंट कहाँ पे है? 64. तो 100 माइनस एल 36. तो अगेन यू हैव टू अप्लाई दिस फॉर्मूला एंड सॉल्व, द आंसर इज कम आउट टू बी 2.25 आगे। नेक्स्ट लेट्स टेक आउट द 6 ohm रेजिस्टेंस, 5 प्लस 1. तो 5 प्लस 1 दैट इज 6 ohms. अगेन पुट द जॉकी फ्रॉम द लेफ्ट साइड फ्रॉम द 0 point ऑफ द मीटर ब्रिज, ए से आप ऐसे रखे स्लाइड करते आओ, स्लाइड करो, जस्ट स्लाइड।
ये तो नल पॉइंट इस कम्स आउट हियर नल पॉइंट यहाँ मिल गई, कहाँ मिला 73.2 के आसपास, 73.2। तो आप कैसे काउंट करोगे, देखो 73.2 6 ओम, 73.2 100 माइनस है 26.8 2.19 ओम्स। फिर अभी नेक्स्ट स्टेप में हम क्या ले लेगा, 8 ओम्स रेजिस्टेंस, 8 ओम्स 5 प्लस 2 प्लस 1 दैट इज 8 ओम्स। अगेन पुट इट हियर एंड स्लाइड इट ओवर दिस वायर। Start deflecting. The null point is found to be here. That is at 78. 78 में null point मिल गए. तो 78. 100 minus 78, 22. That answer is come out to be 2.25. Now let us take 5 observation. The last observation is of 10 ohms. You can remove 10 ohms. डायरेक्टली है तो अब यहां से आपको 10 ओम्स डायरेक्टली निकाल भी सकते हैं ऐसे। तो 10 ओम्स निकाला मींस 10 ओम्स को इस्तेमाल किया। अगेन पुट इट फ्रॉम द जीरो पॉइंट ऑफ द मीटर ब्रिज bit fluctuation is there, it's come out to be that is 82.5, you can see here 82.5। ये तो आप और अपना लैब में प्रैक्टिस करने के बाद और ज्यादा सीख जाएगा। 10 82.5 17.5 the answer is come out to be 2.215। after taking off the mean of this 5 position divided by 5, the answer is come out to be 2.162 ohms। तो ये वाला जो वायर है, ये वाला जो है कॉन्स्टेंटन वायर, इसका रेजिस्टेंस कितना आ गया 2.162 ohms। Hence the resistance of the given wire is 2.162 ohms। अभी आपको क्या चीज समझ आया, दोबारा एक बार फाइनल रिव्यू करूं। आप यहां से रेजिस्टेंस भरते जाओ, आपका नल पॉइंट भी भरते जाएगा जाएगा, ठीक है। देन ये वाला जो अननोन रेजिस्टेंस है, ये भी आपको लेफ्ट गैप में भी रख सकता है और ये रेजिस्टेंस बॉक्स राइट गैप में भी रख सकते हैं। बस फॉर्मूला में उसको एल अपॉन 100 माइनस एल ये चेंज आएगा, ठीक है। तो इजीली दोबारा एक बार फाइनली रिपीट करो, कैसे होल्ड करोगे, होल्ड इट लाइक दिस, वायर को ऐसे रखो, रखने के बाद ऐसे जस्ट पुट इट वर्टिकली एंड स्लाइड इट। आप देखो गलवान पर भी, देखो गलवेंटर में भी स्विंग, दोनों स्विंग एकदम आसान तरीके से, ठीक है। दैट मीन्स द एक्सपेरिमेंट इज सक्सेसफुली कंप्लीटेड।